गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स, प्यारे बच्चों, आज असी अपना नेक्स्ट टॉपिक शुरू करन जा रहे हैं जिसका नाम है वार स्टॉप मोशन। इस वार स्टॉप मोशन टॉपिक के अंदर असी मेनली डिस्कस करांगे कि व्हाट इज द पर्पस ऑफ वार स्टॉप मोशन, वार स्टॉप मोशन का मेन पर्पस की है, एंड व्हाट आर द टाइप्स ऑफ वार स्टॉप मोशन, वार स्टॉप मोशन की टाइप्स केड़ी हैं, ते उस वार स्टॉप मोशन दे विच जिहड़ी ड्रॉप्स पिंस यूज होंदी है उसकी टाइप्स केड़ियां है, ठीक है। उस तो बाद असी इहदे विच फर्दर डिस्कस करांगे मकैनिकल वार स्टॉप मोशन, ठीक है। ये असी इस रिकॉर्डिंग दे विच असी डिस्कस करांगे। फर्स्ट ऑफ ऑल असी डिस्कस करांगे व्हाट इज द पर्पस ऑफ वार स्टॉप मोशन, वार स्टॉप मोशन का मेन पर्पस की है, क्यों असी इस मशीन से इंस्टॉल करते हैं। द मेन पर्पस ऑफ द वार स्टॉप मोशन इज टू स्टॉप द लूम व्हेन द वार थ्रेड ब्रेक्स। इस वार स्टॉप मोशन नू असी मेनली मशीन से इंस्टॉल करते हैं, क्यों है वार स्टॉप मोशन असी मशीन से लगाने हैं, ताँ कि इन केस अगर ड्यूरिंग द वीविंग ऑफ द फैब्रिक अगर इन केस साडा वार दा धागा टुट जाए ऑन द लूम किसी वजह करके, तो यह की करेगा मशीन नू स्टॉप कर देगा। यह इस मेन वार स्टॉप मोशन का मेन काम है कि इनकेस अगर वार का धागा अगर मशीन से टुट जाए वीविंग मशीन से, तो उस वक्त ही मशीन नू स्टॉप कर देगा। द लूम आल्सो स्टॉप्स व्हेन ए वार थ्रेड बिकम एक्सेसिवली लूज। ਇਹ ਜਿਹੜਾ ਵਾਰ ਸਟੋਪ ਮੋਸ਼ਨ ਹੈ ਮਸ਼ੀਨ ਨੂੰ ਉਸ ਵੇਲੇ ਵੀ ਰੋਕ ਦੇਗਾ ਅਗਰ ਕਿਸੇ ਵਜ੍ਹਾ ਕਰਕੇ ਸਾਡਾ ਵਾਰ ਦਾ ਧਾਗਾ ਲੂਜ਼ ਹੋ ਗਿਆ ਕਿਸੇ ਰੀਜ਼ਨ ਕਰਕੇ ਜਾਂ ਬੀਮ ਤੋਂ ਕਿਸੇ ਵਜ੍ਹਾ ਕਰਕੇ ਲੂਜ਼ ਹੋ ਗਿਆ, ਤਾਂ ਉਸ ਕੇਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵੀ ਇਹ ਸਾਡਾ ਵਾਰ ਸਟੋਪ ਮੋਸ਼ਨ ਮਸ਼ੀਨ ਨੂੰ ਸਟੋਪ ਕਰ ਦੇਗਾ। ਦੀ ਵਾਰ ਸਟੋਪ ਮੋਸ਼ਨ ਇਜ਼ ਯੂਸਫੁਲ ਨਾਟ ਓਨਲੀ ਫੋਰ ਦਾ ਐਫੀਸ਼ੀਐਂਟ ਪ੍ਰੋਡਕਸ਼ਨ ਆਫ ਹਾਈ ਕੁਆਲਿਟੀ ਫੈਬਰਿਕ। ਇਹ ਜਿਹੜਾ ਵਾਰ ਸਟੋਪ ਮੋਸ਼ਨ ਹੈ ਇਹ ਸਿਰਫ ਹਾਈ ਕੁਆਲਿਟੀ ਫੈਬਰਿਕ ਪ੍ਰੋਡਿਊਸ ਕਰਨ ਲਈ ਯੂਸਫੁਲ ਨਹੀਂ ਗਾ, ਬਟ ਆਲਸੋ ਟੂ ਅਲਾਟ ਮੋਰ ਨੰਬਰ ਆਫ ਲੂਮਸ ਟੂ ਏ ਵੀਵਰ। ਬਟ ਇਹ ਜਿਹੜਾ ਵਾਰ ਸਟੋਪ ਮੋਸ਼ਨ ਹੈ ਇਟ ਆਲਸੋ ਹੈਲਪਸ ਟੂ ਅਲਾਟ ਮੋਰ ਨੰਬਰ ਆਫ ਲੂਮਸ ਟੂ ਏ ਵੀਵਰ। ਅਸੀਂ ਇਸ ਦੀ ਹੈਲਪ ਦੇ ਨਾਲ ਜ਼ਿਆਦਾ ਨੰਬਰ ਆਫ ਲੂਮ ਇੱਕ ਵਰਕਰ ਨੂੰ ਦੇ ਸਕਦੇ ਹਾਂ ਤਾਂ ਕਿ ਉਹ ਉਸਨੂੰ ਕੰਟਰੋਲ ਕਰ ਪਾਵੇ, ਠੀਕ ਹੈ। ਇੱਕ ਤਾਂ ਇਹ ਹਾਈ ਕੁਆਲਿਟੀ ਫੈਬਰਿਕ ਬਣਾਉਣ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵੀ ਹੈਲਪ ਨਹੀਂ ਕਰਦਾ, ਇਸ ਦੇ ਨਾਲ ਸਾਨੂੰ ਹੈਲਪ ਕੀ ਮਿਲਦੀ ਹੈ ਕਿ ਇਹ ਅਸੀਂ ਇੱਕ ਵਰਕਰ ਨੂੰ ਜ਼ਿਆਦਾ ਤੋਂ ਜ਼ਿਆਦਾ ਲੂਮਸ ਅਲਾਟ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹਾਂ, ਠੀਕ ਹੈ। ਇਫ ਏ ਬ੍ਰੋਕਨ ਵਾਰ ਥਰੈਡ ਇਜ ਨਾਟ ਡਿਟੈਕਟਿਡ ਇਮੀਡੀਏਟਲੀ, ਅਗਰ ਕਿਸੇ ਵਜ੍ਹਾ ਕਰਕੇ ਅਗਰ ਸਾਡਾ ਵਾਰ ਸਟੋਪ ਮੋਸ਼ਨ ਅਗਰ ਕਿਸੇ ਸਾਡੀ ਮਸ਼ੀਨ ਤੇ ਇੰਸਟਾਲ ਨਹੀਂ ਹੈ, ਵੀਵਿੰਗ ਮਸ਼ੀਨ ਤੇ ਇੰਸਟਾਲ ਨਹੀਂ ਹੈ, ਅਗਰ ਵਾਰ ਦਾ ਧਾਗਾ ਟੁੱਟ ਗਿਆ ਅਗਰ ਉਹ ਡਿਟੈਕਟ ਨਹੀਂ ਹੋਇਆ ਇਮੀਡੀਏਟਲੀ, ਦੈਨ ਇਟ ਵਿਲ ਟੈਂਡਸ ਟੂ ਗੈਟ ਇੰਟੈਂਗਲ ਅਰਾਊਂਡ ਐਡਜਸਟੈਂਟ ਥਰੈਡ। ਤਾਂ ਇਸ ਦਾ ਨੁਕਸਾਨ ਕੀ ਹੋਏਗਾ ਕਿ ਜਿਹੜਾ ਉਹ ਧਾਗਾ ਟੁੱਟਿਆ ਉਹ ਨਾਲ ਵਾਲੇ ਧਾਗੇ ਦੇ ਨਾਲ ਇੰਟੈਂਗਲ ਹੋ ਜਾਏਗਾ, ਉਲਝ ਜਾਏਗਾ, ਦਸ ਕੋਜ਼ਿੰਗ ਮੋਰ ਐਂਡ ਬ੍ਰੇਕਜਿਸ, ਜਿਸ ਦੇ ਕਾਰਨ ਕੀ ਹੋ ਸਕਦਾ ਹੈ ਕਿ ਮਸ਼ੀਨ ਦੇ ਉੱਤੇ ਨੰਬਰ ਆਫ ਮਲਟੀ ਐਂਡ ਬ੍ਰੇਕਜਿਸ ਹੋ ਸਕਦੇ ਨੇ, ਜ਼ਿਆਦਾ ਧਾਗੇ ਟੁੱਟ ਸਕਦੇ ਨੇ। ਦਿਸ ਕ੍ਰੀਏਟ ਏ ਫਾਲਸ ਨੋਨ ਐਸ ਫਲੋਟ ਇਨ ਦਾ ਵੂਵਨ ਕਲੋਥ। ਸੋ ਇਸ ਦੇ ਰੀਜ਼ਨ ਕਰਕੇ ਕੱਪੜੇ ਦੇ ਵਿੱਚ ਫਲੋਟ ਜੋ ਕਿ ਐਜ਼ ਏ ਫਾਲਟ ਕੰਸੀਡਰ ਹੁੰਦਾ ਉਹ ਕ੍ਰੀਏਟ ਹੋ ਸਕਦਾ ਹੈ, ਠੀਕ ਹੈ। ਸੋ ਇਹ ਅਸੀਂ ਕਿਸ ਰੀਜ਼ਨ ਕਰਕੇ ਵਾਰ ਸਟੋਪ ਮੋਸ਼ਨ ਨੂੰ ਮਸ਼ੀਨ ਤੇ ਫਿੱਟ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਜਾਂ ਇੰਸਟਾਲ ਕਰਦੇ ਹਾਂ। ਨੈਕਸਟ ਹੈ ਟਾਈਪਸ ਆਫ ਵਾਰ ਸਟੋਪ ਮੋਸ਼ਨ। ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਵਾਰ ਸਟੋਪ ਮੋਸ਼ਨ ਕੀ ਹੈ, ਮੇਨਲੀ ਦੋ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੇ ਹੁੰਦੇ ਨੇ, ਇੱਕ ਤਾਂ ਮਕੈਨੀਕਲ ਵਾਰ ਸਟੋਪ ਮੋਸ਼ਨ, ਦੂਸਰਾ ਹੈ ਇਲੈਕਟ੍ਰੀਕਲ ਵਾਰ ਸਟੋਪ ਮੋਸ਼ਨ। ਜਿਹੜਾ ਮਕੈਨੀਕਲ ਵਾਰ ਸਟੋਪ ਮੋਸ਼ਨ ਹੈ ਉਹ ਅਸੀਂ ਕੰਟਰੋਲ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਬਾਏ ਮਕੈਨੀਕਲ ਮੀਨਸ, ਵਿਦ ਦੀ ਹੈਲਪ ਆਫ ਮਕੈਨੀਕਲ ਲਿੰਕਸ ਦੇ ਨਾਲ ਅਸੀਂ ਇਸ ਨੂੰ ਮਕੈਨੀਕਲ ਵਾਰ ਸਟੋਪ ਮੋਸ਼ਨ ਨੂੰ ਕੰਟਰੋਲ ਕਰਦੇ ਹਾਂ। ਜਿਹੜਾ ਇਲੈਕਟ੍ਰੀਕਲ ਵਾਰ ਸਟੋਪ ਮੋਸ਼ਨ ਹੈ ਜੋ ਕਿ ਮਸ਼ੀਨ ਨੂੰ ਰੋਕਦਾ ਉਹ ਅਸੀਂ ਕੰਟਰੋਲ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਵਿਦ ਦੀ ਹੈਲਪ ਆਫ ਇਲੈਕਟ੍ਰੀਕਲ ਕਰੰਟ, ਠੀਕ ਹੈ। ਕਹਿੰਦਾ ਜੀ ਇਨ ਬੋਥ ਦਾ ਕੇਸਿਸ ਦਾ ਬੇਸਿਕ ਪ੍ਰਿੰਸੀਪਲ ਆਫ ਵਰਕਿੰਗ ਇਜ਼ ਸੇਮ। ਦੋਨਾਂ ਕੇਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਬੇਸਿਕ ਪ੍ਰਿੰਸੀਪਲ ਸੇਮ ਹੀ ਹੈ। ਪ੍ਰਿੰਸੀਪਲ ਮੇਨ ਕੀ ਹੈ ਕਿ ਅਗਰ ਇਨ ਕੇਸ ਵਾਰ ਦਾ ਧਾਗਾ ਟੁੱਟੇ ਤਾਂ ਮਸ਼ੀਨ ਸਟੋਪ ਹੋਵੇ, ਉਹ ਮਕੈਨੀਕਲ ਵਾਰ ਸਟੋਪ ਮੋਸ਼ਨ ਨੇ ਵੀ ਕਰਨਾ, ਉਹ ਇਲੈਕਟ੍ਰੀਕਲ ਵਾਰ ਸਟੋਪ ਮੋਸ਼ਨ ਨੇ ਵੀ ਕਰਨਾ। ਦੈਟ ਇਜ਼ ਐਵਰੀ ਵਾਰ ਥਰੈਡ ਇਜ਼ ਸੈਂਸਡ ਬਾਈ ਏ ਥਿਨ ਸਟ੍ਰਿਪਸ ਆਫ ਮੈਟਲ ਨੋਨ ਐਸ ਡਰੋਪਿੰਗ। ਹਰ ਇੱਕ ਵਾਰ ਥਰੈਡ ਨੂੰ ਸੈਂਸ ਕਰਨ ਲਈ ਅਸੀਂ ਉਸ ਵਾਰ ਥਰੈਡ ਨੂੰ ਇੱਕ ਮੈਟਲ ਥਿਨ ਸਟ੍ਰਿਪਸ ਆਫ ਮੈਟਲ ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਪਾਸ ਕੀਤਾ ਹੁੰਦਾ ਹੈ। ਹਰ ਇੱਕ ਵਾਰ ਥਰੈਡ ਨੂੰ ਕੌਣ ਸੈਂਸ ਕਰਦਾ ਹੈ, ਇੱਕ ਥਿਨ ਸਟ੍ਰਿਪਸ ਆਫ ਮੈਟਲ ਨੋਨ ਐਸ ਡਰੋਪਿੰਗ। ਅਸੀਂ ਹਰ ਇੱਕ ਵਾਰ
ਲਈ ਇੱਕ ਡ੍ਰੌਪ ਇਨ ਅਲੋਟ ਕੀਤੀ ਹੁੰਦੀ ਹੈ। ਇਹ ਦੇਖੋ ਤੁਸੀਂ ਨਾ ਤੁਸੀਂ ਫਿਗਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਡਾਇਗ੍ਰਾਮ ਦੇ ਵਿੱਚ ਉੱਤੇ ਦੇਖ ਪਾ ਰਹੇ ਹੋ ਕਿ ਇਹ ਡ੍ਰੌਪ ਇਨ ਦੇ ਡਿਜ਼ਾਈਨ ਹੈ। ਡ੍ਰੌਪ ਇਨ ਇਸ ਡਿਜ਼ਾਈਨ ਚ ਵੀ ਹੋ ਸਕਦੀ ਹੈ, ਡ੍ਰੌਪ ਇਨ ਇਸ ਡਿਜ਼ਾਈਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵੀ ਹੋ ਸਕਦੀ ਹੈ। ਇਹਨੂੰ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਕਲੋਜ਼ ਡ੍ਰੌਪ ਇਨ, ਇਹਨੂੰ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਓਪਨ ਡ੍ਰੌਪ ਇਨ। ਇਹਨੂੰ ਕਲੋਜ਼ ਡ੍ਰੌਪ ਇਨ ਕਿਉਂ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ? ਕਿਉਂਕਿ ਇਹ ਦੇਖੋ ਇਹ ਨੀਚੇ ਬਾਟਮ ਤੋਂ ਕਲੋਜ਼ ਹੈ ਤੇ ਜਿਹੜਾ ਵਾਰ ਦਾ ਧਾਗਾ ਉਹ ਇਸ ਹੋਲ ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਪਾਸ ਹੁੰਦਾ ਹੈ। ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੀ ਜਿਹੜੀ ਡ੍ਰੌਪ ਇਨ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਇਸ ਨੂੰ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਕਲੋਜ਼ਡ ਡ੍ਰੌਪ ਇਨ। ਜਿਹੜੀ ਇਹ ਦੋ ਨੰਬਰ ਡ੍ਰੌਪ ਇਨ ਹੈ ਦੈਟ ਇਜ਼ ਯੋ ਓਪਨ ਡ੍ਰੌਪ ਇਨ। ਓਪਨ ਡ੍ਰੌਪ ਇਨ ਕਿਉਂ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ? ਕਿਉਂਕਿ ਇਹ ਦੇਖੋ ਇਹਦੀ ਬਾਟਮ ਤੋਂ ਇਹ ਓਪਨ ਹੁੰਦੀ, ਕਲੋਜ਼ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦੀ। ਠੀਕ ਹੈ, ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੀ ਜਿਹੜੀ ਡ੍ਰੌਪ ਇਨ ਹੈ ਇਸ ਨੂੰ ਓਪਨ ਡ੍ਰੌਪ ਇਨ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ। ਤਾਂ ਇਹ ਤੁਸੀਂ ਦੇਖ ਲਓ ਕਿ ਇਹ ਡ੍ਰੌਪ ਇਨ ਅਗਰ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਕੰਮ ਕਰਦੀ ਵੀ ਹੈ, ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਤੁਸੀਂ ਇੱਥੇ ਦੇਖ ਪਾ ਰਹੇ ਹੋ। ਕਹਿੰਦਾ ਵੈਨ ਏ ਵਾਰ ਥਰੈਡ ਬ੍ਰੇਕ, ਅਗਰ ਇਨ ਕੇਸ ਵਾਰ ਦਾ ਧਾਗਾ ਟੁੱਟਦਾ ਹੈ, ਦ ਕੋਰਸਪੋਂਡਿੰਗ ਡ੍ਰੌਪ ਪਿਨ ਫਾਲਸ ਬਾਏ ਇਟਸ ਗ੍ਰੈਵਿਟੀ ਓਨ ਟੂ ਏ ਮੂਵਿੰਗ ਪਾਰਟ ਆਫ ਸਲਾਈਡ ਓਵਰ ਵਿਚ ਇਟ ਇਜ਼ ਥਰੈਡਡ। ਇਹ ਦੇਖੋ ਇਹ ਸਲਾਈਡ ਹੁੰਦੀ ਹੈ, ਠੀਕ ਹੈ, ਜਿਹੜੀ ਰੈਸੀਪ੍ਰੋਕੇਟ ਕਰਦੀ ਹੈ। ਰੈਸੀਪ੍ਰੋਕੇਟ ਮੀਨਸ ਕਦੀ ਇਸ ਡਾਇਰੈਕਸ਼ਨ ਵੱਲ ਜਾਂਦੀ ਹੈ ਤੇ ਕਦੀ ਇਸ ਡਾਇਰੈਕਸ਼ਨ ਵੱਲ ਜਾਂਦੀ ਹੈ। ਸੋ ਇਹ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਮੂਵਮੈਂਟ ਕਰਦੀ ਰਹਿੰਦੀ ਹੈ, ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਰੈਸੀਪ੍ਰੋਕੇਟ ਇਸ ਡਾਇਰੈਕਸ਼ਨ। ਕਦੀ ਲੈਫਟ ਟੂ ਰਾਈਟ ਜਾਏਗੀ, ਫਿਰ ਰਾਈਟ ਟੂ ਲੈਫਟ ਜਾਏਗੀ, ਫਿਰ ਰਾਈਟ, ਫਿਰ ਲੈਫਟ ਟੂ ਰਾਈਟ ਜਾਏਗੀ, ਰਾਈਟ ਟੂ ਲੈਫਟ ਜਾਏਗੀ, ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਰੈਸੀਪ੍ਰੋਕੇਟ ਕਰਦੀ ਹੈ। ਤਾਂ ਜਦੋਂ ਤਾਂ ਵਾਰ ਦਾ ਧਾਗਾ ਸਾਡਾ ਨਹੀਂ ਟੁੱਟਿਆ, ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਤੁਸੀਂ ਇਹ ਉੱਤੇ ਫਿਗਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਦੇਖ ਪਾ ਰਹੇ ਹੋ ਕਿ ਇਹ ਵਾਰ ਦਾ ਧਾਗਾ ਸਿੱਧਾ, ਇਟ ਮੀਨਸ ਵਾਰ ਦਾ ਧਾਗਾ ਨਹੀਂ ਟੁੱਟਿਆ, ਤਾਂ ਉਸ ਕੇਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕੀ ਹੈ, ਇਹ ਸਾਡੀ ਜਿਹੜੀ ਇਹ ਸਲਾਈਡ ਹੈ, ਦਿਸ ਇਜ਼ ਯੋਰ ਸਲਾਈਡ, ਜੋ ਕਿ ਰੈਸੀਪ੍ਰੋਕੇਟ ਕਰਦੀ ਹੈ। ਠੀਕ ਹੈ, ਇਹ ਰੈਸੀਪ੍ਰੋਕੇਟ ਕਰਦੀ ਰਹੇਗੀ, ਤਾਂ ਜਿਹੜੀ ਸਾਡੀ ਇਹ ਡ੍ਰੌਪ ਪਿਨ ਹੈ ਇਹ ਉੱਤੇ ਨੂੰ ਰਹੇਗੀ। ਠੀਕ ਹੈ, ਕਿਉਂਕਿ ਸਾਡਾ ਵਾਰ ਦਾ ਧਾਗਾ ਸਿੱਧਾ ਉਸ ਜਿਸ ਨੇ ਇਸ ਡ੍ਰੌਪ ਪਿਨ ਨੂੰ ਲਿਫਟ ਕਰਕੇ ਰੱਖੇ ਦਾ। ਠੀਕ ਹੈ, ਅਗਰ ਇਨ ਕੇਸ ਸਾਡਾ ਵਾਰ ਦਾ ਧਾਗਾ ਟੁੱਟ ਗਿਆ, ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਤੁਸੀਂ ਇਹ ਦੋ ਨੰਬਰ ਇਹ ਇਸ ਪੋਜੀਸ਼ਨ ਤੇ ਦੇਖ ਪਾ ਰਹੇ ਹੋ, ਇਹ ਜਿਹੜਾ ਧਾਗਾ ਜਿਹੜਾ ਸਾਡਾ ਵਾਰਤਾ ਇਹ ਨੀਚੇ ਡਾਊਨ ਪੋਜੀਸ਼ਨ ਤੇ ਆ ਗਿਆ। ਇਹ ਅਗਰ ਇਹ ਵਾਲਾ ਸਾਡਾ ਵਾਰਤਾ ਧਾਗਾ ਦੋ ਨੰਬਰ ਧਾਗਾ ਹੈ, ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਇਸ ਫਿਗਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਤੁਸੀਂ ਦੇਖ ਰਹੇ ਹੋ ਕਿ ਦੋ ਨੰਬਰ ਧਾਗਾ ਸਾਡਾ ਟੁੱਟ ਗਿਆ, ਉਸ ਕੇਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕੀ ਹੈ ਕਿ ਜਿਹੜਾ ਸਾਡਾ ਡ੍ਰੌਪ ਪਿਨ ਹੈ ਉਹ ਇਸ ਸਲਾਈਡ ਦੇ ਗਰੁੱਪ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਿਹੜੀ ਸਪੇਸ ਹੈ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਗਿਰ ਜਾਏਗਾ। ਇਹ ਦੇਖੋ ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਤੁਸੀਂ ਇਹ ਦੇਖ ਪਾ ਰਹੇ ਹੋ, ਇਹ ਸਲਾਈਡ ਹੁੰਦੀ ਹੈ, ਇਟ ਇਹ ਗਰੁੱਪਸ ਬਣੀ ਹੁੰਦੀ ਹੈ। ਠੀਕ ਹੈ, ਇਹ ਜਿਹੜੀ ਡ੍ਰੌਪ ਪਿਨ ਹੈ ਇਸ ਗਰੁੱਪਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਗਿਰ ਜਾਏਗੀ ਤੇ ਉਸ ਦੇ ਨਾਲ ਕੀ ਹੈ ਸਾਡੀ ਇਹ ਫਰਦਰ ਮਸ਼ੀਨ ਨੂੰ ਸਟਾਪ ਕਰ ਦੇਗੀ। ਸੋ ਵੈਨ ਏ ਵਾਰ ਥਰੈਡ ਬ੍ਰੇਕ ਦ ਕੋਰਸਪੋਂਡਿੰਗ ਡ੍ਰੌਪ ਪਿਨ ਫਾਲਸ ਬਾਏ ਇਟਸ ਗ੍ਰੈਵਿਟੀ ਓਨ ਟੂ ਏ ਮੂਵਿੰਗ ਪਾਰਟ ਆਫ ਸਲਾਈਡ। ਤੁਹਾਨੂੰ ਦੱਸਿਆ ਨਾ ਇਹ ਜਿਹੜੀ ਸਲਾਈਡ ਹੈ ਇਹ ਮੂਵ ਕਰਦੀ ਰਹਿੰਦੀ ਹੈ, ਤਾਂ ਜਦੋਂ ਵਾਰ ਦਾ ਧਾਗਾ ਟੁੱਟੇਗਾ ਤੇ ਇਹ ਵਾਲੀ ਡ੍ਰੌਪ ਪਿਨ ਇਸ ਸਲਾਈਡ ਉੱਤੇ ਗਿਰ ਜਾਏਗੀ। ਠੀਕ ਹੈ, ਦੀ ਲਟਰਨਲ ਮੂਵਮੈਂਟ ਆਫ ਦ ਸਲਾਈਡ ਇਜ਼ ਦਸ ਅਰੈਸਟਿਡ। ਇਹ ਜਿਹੜੀ ਸਲਾਈਡ ਜਿਹੜੀ ਤੁਹਾਨੂੰ ਮੈਂ ਦੱਸਿਆ ਸੀ ਰੈਸੀਪ੍ਰੋਕੇਟਿੰਗ ਮੋਸ਼ਨ ਲੈ ਰਹੀ ਹੈ, ਕਰੀ ਲੈਫਟ ਟੂ ਰਾਈਟ ਜਾ ਰਹੀ ਹੈ, ਰਾਈਟ ਟੂ ਲੈਫਟ ਜਾ ਰਹੀ ਹੈ। ਠੀਕ ਹੈ, ਇਹ ਵਾਲੀ ਸਲਾਈਡ, ਦਿਸ ਇਜ਼ ਯੋਰ ਸਲਾਈਡ, ਇਹ ਰੈਸੀਪ੍ਰੋਕੇਟ ਕਰ ਰਹੀ ਹੈ। ਤਾਂ ਜਦੋਂ ਇਨ ਕੇਸ ਇਹ ਡ੍ਰੌਪ ਇਨ ਵਾਰ ਦਾ ਧਾਗਾ ਬ੍ਰੇਕ ਹੋਣ ਕਰਕੇ, ਕਿਉਂਕਿ ਵਾਰ ਦਾ ਧਾਗਾ ਇਸ ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਪਾਸ ਹੋਇਆ ਤਾਂ ਵਾਰ ਦਾ ਧਾਗਾ ਬ੍ਰੇਕ ਹੋ ਗਿਆ ਤੇ ਇਹ ਡ੍ਰੌਪ ਇਨ ਇਸ ਗਰੁੱਪਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸਲਾਈਡ ਦੇ ਗਰੁੱਪਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਗਿਰ ਜਾਏਗੀ ਤੇ ਇਸ ਦੀ ਜਿਹੜੀ ਰੈਸੀਪ੍ਰੋਕੇਟਿੰਗ ਸਲਾਈਡ ਦੀ ਮੂਵਮੈਂਟ ਹੈ ਉਸਨੂੰ ਬਲੌਕ ਕਰ ਦੇਗੀ। ਇਸ ਦੇ ਨਾਲ ਕਿ ਸਾਡੀ ਜਿਹੜੀ ਅਗਰ ਇਹ ਬਲੌਕ ਹੋ ਗਈ ਤਾਂ ਇਸ ਦੇ ਨਾਲ ਕੀ ਹੈ, ਇਹ ਸਾਡੇ ਸਟਾਰਟਿੰਗ ਹੈਂਡਲ ਨੂੰ ਫਰਦਰ ਕਮਾਂਡ ਭੇਜ ਦੇਗੀ, ਉਸ ਦੇ ਨਾਲ ਕਿ ਸਾਡੀ ਜਿਹੜੀ ਮਸ਼ੀਨ ਹੈ ਉਹ ਸਟਾਪ ਹੋ ਜਾਏਗੀ। ਠੀਕ ਹੈ, ਇਸ ਡਾਇਗ੍ਰਾਮ ਦੇ ਵਿੱਚ ਤੁਸੀਂ ਕੀ ਦੇਖ ਪਾ ਰਹੇ ਹੋ ਕਿ ਪਹਿਲੀ ਸਟੇਜ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸਾਡਾ ਵਾਰ ਦਾ ਧਾਗਾ ਸਿੱਧਾ, ਡ੍ਰੌਪ ਇਨ ਲਿਫਟਿਡ ਹੈ ਤੇ ਸਲਾਈਡ ਕੱਲਾ ਜਿਹੜਾ ਸਲਾਈਡ ਹੈ ਉਹ ਸਿੰਪਲੀ ਰੈਸੀਪ੍ਰੋਕੇਟ ਕਰ ਰਿਹਾ ਮਸ਼ੀਨ, ਇਟ ਮੀਨਸ ਚਲਦੀ ਰਹੇਗੀ। ਅਗਰ ਇਨ ਕੇਸ ਵਾਰ ਦਾ ਧਾਗਾ ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੂਜੀ ਸਟੇਜ ਦੇ ਵਿੱਚ ਤੁਸੀਂ ਦੇਖ ਰਹੇ ਹੋ ਕਿ ਵਾਰ ਦਾ ਧਾਗਾ ਟੁੱਟ ਗਿਆ, ਜੋ ਹੀ ਵਾਰ ਦਾ ਧਾਗਾ ਟੁੱਟੇਗਾ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦੱਸਿਆ ਕਿ ਹਰ ਇੱਕ ਵਾਰ ਦੇ ਧਾਗੇ ਲਈ ਅਸੀਂ ਇਹ ਡ੍ਰੌਪ ਇਨ ਯੂਜ਼ ਕਰਦੇ ਹਾਂ, ਹਰ ਇੱਕ ਵਾਰ ਦੇ ਧਾਗੇ ਨੂੰ ਇਸ ਡ੍ਰੌਪ ਇਨ ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਪਾਸ ਕਰਦੇ ਹਾਂ। ਅਗਰ ਇਨ ਕੇਸ ਵਾਰ ਦਾ ਧਾਗਾ ਟੁੱਟੇਗਾ ਤਾਂ ਇਹ ਜਿਹੜੀ ਡ੍ਰੌਪ ਇਨ ਹੈ ਬਾਏ ਇਟਸ ਗ੍ਰੈਵਿਟੀ ਇਹ ਨੀਚੇ ਨੂੰ ਡਾਊਨ ਪੋਜੀਸ਼ਨ ਤੇ ਆ ਜਾਏਗੀ ਤਾਂ ਇਸ ਸਲਾਈਡ ਦੇ ਗਰੁੱਪਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਗਿਰ ਜਾਏਗੀ, ਉਸਦੀ ਮੂਵਮੈਂਟ ਨੂੰ ਬਲੌਕ ਕਰ ਦੇਗੀ ਤੇ ਉਸਦੇ ਨਾਲ ਹੀ ਸਾਡੀ ਜਿਹੜੀ ਇਹ ਜਿਹੜੀ ਸਟਾਰਟਿੰਗ ਹੈਂਡਲ ਹੈ ਉਸਨੂੰ ਔਨ ਪੋਜੀਸ਼ਨ ਤੋਂ ਆਫ ਪੋਜੀਸ਼ਨ ਤੇ ਕਮਾਂਡ ਦੇ ਦੇਗੀ ਤੇ ਸਾਡੀ ਜਿਹੜੀ ਮਸ਼ੀਨ ਹੈ ਉਹ ਸਟਾਪ ਹੋ ਜਾਏਗੀ। ਸੋ ਜਿਹੜਾ ਇਹ ਡ੍ਰੌਪ ਪਿਨ ਹੈ ਇਹ ਵਾਰ ਸਟਾਪ ਮੋਸ਼ਨ ਵਿੱਚ ਬਹੁਤ ਇੰਪੋਰਟੈਂਟ ਰੋਲ ਪਲੇ ਕਰਦਾ ਹੈ। ਸੋ ਇਸ ਕਰਕੇ ਸਾਡੇ ਵਾਸਤੇ ਜਾਣਨਾ ਜ਼ਰੂਰੀ ਹੈ ਕਿ ਵਟ ਆਰ ਦੀ ਟਾਈਪਸ ਆਫ ਡ੍ਰੌਪ ਪਿਨ, ਉਹ ਅਸੀਂ ਨੈਕਸਟ ਸਲਾਈਡ ਦੇ ਵਿੱਚ ਡਿਸਕਸ ਕਰਦੇ ਹਾਂ। ਇਹ ਹੈ ਟਾਈਪਸ ਆਫ ਡ੍ਰੌਪ ਪਿਨ। ਫਸਟ ਹੈ ਜਿਹੜੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦੱਸਿਆ ਲਾਸਟ ਸਲਾਈਡ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵੀ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦੱਸਿਆ ਕਿ ਜਿਹੜੇ ਸਾਡੇ ਡ੍ਰੌਪ ਪਿਨਸ ਹੁੰਦੇ ਨੇ ਉਹ ਦੋ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੇ ਹੁੰਦੇ ਨੇ, ਇੱਕ ਕਲੋਜ਼ਡ ਐਂਡ ਡ੍ਰੌਪ ਪਿਨ, ਇੱਕ ਓਪਨ ਐਂਡ ਡ੍ਰੌਪ ਪਿਨ। ਕਲੋਜ਼ਡ ਐਂਡ ਡ੍ਰੌਪ ਪਿਨ ਕੀ ਹੈ, ਜਿਹਦਾ ਜਿਹੜੇ ਬਾਟਮ ਤੋਂ ਕਲੋਜ਼ ਹੁੰਦੇ ਨੇ, ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਇਹ ਵਾਲੀ, ਦਿਸ ਇਜ਼ ਯੋਰ
closed end drop in and second one is your open end drop in means jade bottom to open hunde hain eh dekho close nahi hai itthe eh jagah to open hunde hain so open ended drop wires are more popular type used for dropping in the warp thread after the warp has been gated in the loom jada open ended at second time jada open ended drop in hai ye most popular hai eh ki hai drop in jadon assi sade ko warping machine te beam ban janda hai to us to baad assi jadon sade ko beam ban janda hai ta assi us di ki hai सारी उसको हील नैक्सट की है हील चैप्टर में जो पास करते हैं गेटिंग प्रोसैस के असं हील चैप्टर में जो पास करते हैं रीड के पास करते हैं हील चैप्टर के नाल पास करने तो पहला असं उस ड्रॉप इन भी पास करते हैं पर अगर साड़ी ओपन एंडेड ड्रॉप इन है तो उस केस के जो असं गेटिंग करते हैं तो असं की है वार्ता धागा बीम तो लवेंगे उसको सिंपली हील चैप्टर के पास करेंगे दैन रीड के पास करेंगे तो वह पूरे का पूरा सैटअप असं मशीन के उत्ते लोड कर देंगे उस केस के सू ड्रॉप इन उस टाइम से वारते धागे उस ड्रॉप इन पास करने की लोड़ नहीं गई असी की है डायरैक्टली बीम विद द ड्राफ्टिड हील्ड एंड रीड असी वीविंग मशीन से फिट कर देंगे तो यह जी ड्रॉप इन असी हाथ के नाल वीविंग मशीन के उत्ते हर एक धागे उत्ते पा सकते हैं यही वो चीज़ कह रहा है कि ओपन एंडेड ड्रॉप इन आर मोर पॉपुलर टाइप यूज फॉर ड्रॉपिंग इन द वार्प थ्रेड आफ्टर द वार्प हैज बीन गेटेड इन द लूम इस ओपन एंडेड ड्रॉप इन का मेन बेनीफिट की है कि सानू इस ड्यूरिंग द ड्राइंग इन प्रोसैस जो असी गेटिंग करते हैं उस वेले जो एक वर्कर जो बीम बन जाता है तो एक वर्कर की है बीम के पिछे बैठ जाता है दूसरा मशीन के अगे बैठ जाता है वह की करता है वारदा धागा लैंदा है विद द हैल्प ऑफ हुक के नाल वार्प के धागे हील शाफ्टां विचों पास करता है तो रीड के विचों पास करता है ठीक है यह पूरे सैटअप में पास करके रख छड़ता है तो जो असी गेटिंग करनी होंगी तो असं यह पूरा सैटअप चक के वीविंग मशीन के उत्ते लै जाने वीविंग मशीन के उत्ते ले जाके असी की है वार बीम नू बीम एट द बैक ऑफ वीविंग मशीन के उत्ते फिट कर देने रीड नू रीड की जगह पर फिट कर देने तो हील शाफ्टां नू हील शाफ्टां की पोजिशन से असी की है फिट कर देने पर इस वेले असी की है ड्रॉप पिनस नहीं वार के उत्ते पाइया तो असी की है वर्कर जो सब कुछ अपना बीम हील शाफ्ट रीड फिट कर लैंदा वीविंग मशीन के उत्ते तो एक वर्कर की करता सारिया ड्रॉप इन लैके हाथ के हर एक वार्प उत्ते एवली ड्रॉप इन ओपन टाइप हाथ ना उसके हर एक वार्प उत्ते सुट दिंदा उसके उत्ते सपोर्ट कर दिंदा सो यह ओपन एंडेड ड्रॉप इन का थोड़ा फायदा है कि असी यह ड्रॉप इन आफ्टर द गेटिंग हर एक वार्प उत्ते असी की है ड्रॉप कर सकते हैं बट क्लोज टाइप ड्रॉप इन की है दे आर पोजिशन इन द प्रेपरेटरी डिपार्टमेंट द वार्प हेड बीइंग ड्रॉन थ्रू द ड्रॉप वायर एंड द हील आई एट द सेम टाइम बट जी क्लोज टाइप ड्रॉप इन है इसन जो असी ड्राइंग इन करते हैं इन द प्रेपरेटरी डिपार्टमेंट जो असी प्रेपरेटरी डिपार्टमेंट जो सा बीम बन जाता है बीम में सू लास्ट टाइम भी दसिया कि असी उसू ही वारते धागे हील शाफ्टां विचों पास करते हैं तो रीड के विचों पास करते हैं तो वह पूरा सैटअप एक अलग रख देंगे बट अगर साड़ी जी ड्रॉप इन वो क्लोज टाइप होगी तो सानू जी यह वाली जी ड्रॉप इन है जिहड़ा वारता धागा वह सानू सब तो पहले इन द प्रेपरेटरी डिपार्टमेंट सब तो पहले सानू धागा वार बीम तो लैके इस क्लोज टाइप हुक दे इस क्लोज टाइप ड्रॉप वायर दे इस होल दे विचों पास करना पेगा उस तो बाद इस तो पास करने तो बाद असी जिहड़े वारते धागे ने उसनू हील शाफ्टां दे विचों पास करांगे दैन उसे सेम वार्प नू असी रीड दे विचों पास करांगे अगर सिंपल हैगा कि अगर साडी क्लोज टाइप ड्रॉप वायर है तो असी उसनू असी उसकी ड्राफ्टिंग इन द प्रेपरेटरी डिपार्टमेंट के विच करांगे ठीक है अगर साड़ी ड्रॉप इन ओपन टाइप है तो असी यह वाली जी ड्रॉप इन है असी जो वीविंग मशीन के उत्ते सारा बीम लोड कर देने शाफ्टा फिट कर देने रीड फिट कर देने तो उस टाइम पर असी यह वाली जी ड्रॉप इन है असी उसते ड्रॉप कर सकते हैं हर एक वायर हर एक जरा वार पेंड है उसके उत्ते सो यह दो तरह की जी ड्रॉप इन असी वीविंग मशीन के उत्ते की है यूज करते हैं नैक्सट असी सब तो पहला इस स्लाइड असी जी वार्सट्रो मोशन डिस्कस करेंगे दैट इज योर मकैनीकल वार्सट्रो मोशन मकैनीकल वार्सट्रो मोशन पहले देख लो कि ये पार्ट्स केड़े होंगे ने फर्स्ट होंगे स्लाइड सैकेंड होंगे स्लाइडर बार सैकेंड होंगे स्लाइडर बार देखो यह नीचे डायग्राम के
इट्स अगर रेसिप्रोकेटिंग सेंटर बार जड़ी रेसिप्रोकेटिंग सेंटर बार है दैट इज योर स्लाइड जड़ी फिक्स्ड आउटर बार जड़ी फिक्स्ड आउटर बार है दैट इज योर स्लाइडर बार मींस जड़ी रेसिप्रोकेटिंग सेंटर बार है वो ताड़ी हैगी है स्लाइड जड़ी रेसिप्रोकेट करती है लेफ्ट टू राइट देन राइट टू लेफ्ट रेसिप्रोकेट होती है इस मूवमेंट में लेफ्ट टू राइट देन राइट टू लेफ्ट ठीक है यह जड़ी रेसिप्रोकेटिंग सेंटर बार है यह ताड़ी हैगी है स्लाइड जड़ी की रेसिप्रोकेट करती है स्लाइडर बार की है ताड़ी आउटसाइड फिक्स्ड बार है एवरी आउटसाइड फिक्स्ड बार है सो इस वार्स्टो मोशन के दो स्लाइडर बार यूज होंगे एक लेफ्ट हैंड साइड से एक राइट हैंड साइड से तो दोनों के बीच की है यह स्लाइड होंगी है यह देखो रेसिप्रोकेटिंग सेंटर बार रेसिप्रोकेटिंग सेंटर बार की तुहानूं दस्सी स्लाइड स्लाइड की है दो फिक्सड आउटर बार के विच मूवमेंट करती है एक आउटर बार लैफ्ट साइड से होंदी है एक आउटर बार राइट साइड से होंदी है जो इस फिगर के विच शो नहीं की गई उन दोनों के विच की है यह रेसिप्रोकेटिंग सेंटर बार होंदी है जिसनों असीं स्लाइड कहने हैं यह दोनों के विच की है मूव करती है सो असीं कह सकते हैं कि स्लाइड जिहड़ी सेंटर बार है वह रेसिप्रोकेट करती है तो इहदे दोनों आउटसाइड एंड से स्लाइडर बार होंदी है जो कि फिक्स होंदी है स्लाइडर बार फिक्स होंदी है एक लैफ्ट साइड से होंगी एक राइट साइड से होंगी तो दोनों के बीच यह स्लाइड जिन्होंने सेंटर बार कह रहे हैं यह रेसिप्रोकेट करती है ठीक है यह जिस तरह तुम इतने डायग्राम के देख पा रहे हो ठीक है यह साडा है मैकेनिकल वाचो मोशन की एक्चुअल डायग्राम बस फर्स्ट ऑफ ऑल ये पार्ट देख लो जिस तरह मैं तुम्हें लास्ट डायग्राम के दसिया फिक्सड आउटर बार ये आउटर बार फिक्सड आउटर बार दो आउटर बार ने एक लैफ्ट हैंड साइड से एक राइट हैंड साइड से और सेंटर के है यह रेसिप्रोकेटिंग सेंटर बार है जिसनों असं स्लाइड कह रहे हैं ठीक है रेसिप्रोकेटिंग सेंटर बार आ गई साड़ी स्लाइड तो दोनों वो एंड से लैफ्ट साइड से राइट साइड से स्लाइडर बार है जिसनों असं जो कि फिक्सड नहीं है फिक्सड आउटर बार जिस तरह तुम राइट साइड से फिगर देख पा रहे हो दिस इज योर स्लाइड जी रेसिप्रोकेट करती है तो दोनों के आउटसाइड एंड से एक इस साइड है एक परली साइड है दैट इज योर फिक्सड आउटर बार ठीक है ये ताड़ियां है ड्रॉपिंस ठीक है यह वरदा धागा इस इन्हों के होल्ड में पास हो रहा उस तो बाद जी सेंटर रेसिप्रोकेटिंग बार है उसनों कनैक्ट किया गया इस फलक्रम लीवर के नाल ठीक है फलक्रम लीवर का जरा बॉटम है यह नीचे देखो बॉटम फलक्रम लीवर का दिस इज योर फलक्रम लीवर एंड दिस इज योर कैम लीवर यह फलक्रम लीवर है यह कैम लीवर है तो कैम लीवर का देखो यह वाला हिस्सा यह डायमंड शेप कटआउट फॉर्म के डायमंड शेप कटआउट फॉर्म डायमंड शेप कटआउट फलक्रम लीवर कैम फलक्रम लीवर कैम लीवर के नाल जोड़ा गया इन दिस डायम रॉकिंग डायमंड शेप कटआउट इन द कैम लीवर इस कैम लीवर के डायमंड शेप कटआउट होंगे ये देखो यह डायमंड शेप कटआउट होंगे इस कैम लीवर फलक्रम लीवर कैम लीवर के नाल जोड़ा गया इन द डायमंड शेप कटआउट इन द कैम लीवर इस कैम लीवर के इस डायमंड शेप कटआउट होंगे तो इस फलक्रम लीवर इस डायमंड शेप कटआउट के अटैच किया गया विद द हैल्प ऑफ दिस स्प्रिंग लोडिंग विद द हैल्प ऑफ दिस स्प्रिंग लोडिंग सो यह फलक्रम लीवर है यह कैम लीवर है तो फलक्रम लीवर कैम लीवर के नाल जोड़ा गया इन द डायमंड शेप कटआउट ऑफ द कैम लीवर तो इस कैम लीवर फर्दर अटैच किया गया इस अपराइट रॉड के नाल जिसन ड्राइव मिल रही है फ्रॉम द एसेंट्रिक ऑफ द बॉटम शाफ्ट तो यह बॉटम शाफ्ट तो मोशन आ रही है इस कैम लीवर कैम लीवर तो मोशन जा रही है फलक्रम लीवर फलक्रम लीवर की है फलक्रम लीवर असी अटैच किया गया फर्दर रेसिप्रोकेटिंग सेंटर बार नू रेसिप्रोकेट करता पे ए फलक्रम लीवर एक मोटा कंसैप्ट समझ लो कि इस कैम लीवर नू मोशन मिल रही है फ्रॉम द ड्राइव फ्रॉम द एसेंट्रिक ऑफ द बॉटम शाफ्ट इस नू बॉटम शाफ्ट तो मोशन आ रही है इस कैम लीवर फर्दर मोशन ट्रांसफर कर देता फलक्रम लीवर फलक्रम लीवर की साडा इस डायरेक्शन दे विच रेसिप्रोकेट करता है जो तो कैम लीवर रेसिप्रोकेट करता है तो यह इस कैम लीवर का फर्दर कनैक्शन दिता गया रेसिप्रोकेटिंग सेंटर बार जिसनों असं स्लाइड कहने तो वह की सेंटर बार को रेसिप्रोकेट करता है फ्रॉम लैफ्ट टू राइट दैन राइट टू लैफ्ट सो सेंटर बार अगर रेसिप्रोकेट करती पी है तो इस
फलक्रम लीवर करके कर दी है। फलक्रम लीवर से कैम लीवर अटैच किया गया है। फलक्रम लीवर कैम लीवर के डायमंड शेप कटआउट फिट करता है विद द हेल्प ऑफ दिस स्प्रिंग लोडिंग। ठीक है, हूँ असं फादर यह सी मैकेनिकल पार्ट, हूँ फादर असं डिस्कस करा कि यह काम किस तरह कर रहे हैं। फर्स्ट पॉइंट कह रहा है टू आउटसाइड बार आर फिक्स्ड एंड सेंटर वन रेसिप्रोकेट। तीसरा मैं तुम्हें ऑलरेडी दस चुका है कि यह जी दो आउटसाइड बार होंगी है, एक लैफ्ट साइड से होंगी है, एक वो राइट साइड से होंगी है, तो दोनों के बीच की है यह सेंटर बार होंगी है जिसनों असं स्लाइड करने हैं, तो यह जी फिक्सड बार है इसमें असं स्लाइडर बार करने हैं। कि आउटसाइड दो जो बार्स होंगी वो फिक्सड होंगी तो दोनों के बीच की है सेंटर बार होंगी जी कि रेसीप्रोकेट करती है, जी की है रेसीप्रोकेट करती है। सेंटर बार इज स्लाइटली हायर दैन द टू आउटसाइड बार। जी सेंटर बार होंगी है जी रेसीप्रोकेट करती है वो स्लाइटली हायर होंगी है दैन द फिक्सड आउटसाइड बार। जिस तरह तुम फिगर देख पा रहे हो कि जी सा सेंटर बार है वो उत्ते होंगी है जिन्हें स्लाइड करना होंगे यह स्लाइड करती है, तो दो जी फिक्सड आउटसाइड बार है वो डाउनवर्ड पोजिशन से होंगी है। यह देखो थले इतने खत्म हो जाती है जी फिक्सड बार है उस दे नालो जी सेंटर बार है वह रेज्ड पोजिशन से होंगी है तो रेसीप्रोकेट करती है। जिस तरह तुम डायग्राम देख पा रहे हो कि यह जी फिक्सड आउटर बार है यह डाउनवर्ड पोजिशन से है, जी रेसीप्रोकेटिंग सेंटर बार है वो थोड़ी स्लाइटली हायर पोजिशन से वो रेसीप्रोकेट करती है। नेक्स्ट पॉइंट वो कह रहे हैं व्हेन द ड्रॉप इन फॉल्स ऑन द वार ब्रेक ब्लॉक द मूवमेंट ऑफ द सेंटर बार। अगे वो कह रहे हैं कि इन केस अगर किसी रीजन करके साडा वार का धागा टुटता है तो यह जी सेंटर बार है जो कि रेसीप्रोकेट करती है, जो कि रेसीप्रोकेट करती है जो तो ड्रॉप इन गिरेगी तो यह जो सेंटर बार है जी रेसीप्रोकेट करती पी है उसकी मूवमेंट न की है ब्लॉक कर देगी। सेंटर बार इज रेसीप्रोकेटेड बाय फलक्रम बार। वो मैं तुम्हें ऑलरेडी दसिया कि इस सेंटर बार जिसन सेंटर बार को रेसीप्रोकेट कौन कर रहा है, यह ताकि फलक्रम लीवर या फलक्रम बार। सेंटर बार को रेसीप्रोकेट कौन कर रहा है, यह फलक्रम लीवर और फलक्रम बार विच इज हेल्ड इन बॉटम बाय द रॉकिंग डायमंड शेप कटआउट ऑफ द कैम लीवर बाय स्प्रिंग लोडिंग। तो मैं ऑलरेडी पहले जिस डिस्कशन दस चुका कि फलक्रम लीवर नू इस तरह रेसीप्रोकेट कौन कर रहा है, फलक्रम लीवर नू मोशन कितों मिल रही है फ्रॉम द कैम लीवर, तो फलक्रम इट मीनस फलक्रम लीवर से कैम लीवर का असं अटैचमेंट करना है। सो फलक्रम लीवर की है कैम लीवर के नाल अटैच की गई है इन द कैम लीवर की है यह डायमंड शेप रॉकिंग डायमंड शेप कटआउट बनेगा। सो फलक्रम लीवर is getting motion from the cam lever by connecting in the diamond shape cutout of the cam lever. isnu fulcrum lever nu cam lever de diamond shape cutout de vich fit kita gaya with the help of this spring loading, a spring loading kiti gayi hai. theek hai, so jada fulcrum lever hai oh motion le reha from the cam lever and jada cam lever hai oh जड़ा फलक्रम लीवर है वह कैम लीवर के अटैच किया गया इन द डायमंड शेप कटआउट ऑफ द कैम लीवर विद द हेल्प ऑफ दिस स्प्रिंग लोडिंग। व्हेन द सेंटर बार ट्रैप्ड, व्हेन द सेंटर बार ट्रैप्ड जो इन केस किसी रीजन करके जो एड सा ड्रॉप नीचे वार्ता धागा ब्रेक होने करके गिर जाती है तो इस की सेंटर बार की मूवमेंट को ब्लॉक कर देता उसको रेसीप्रोकेट नहीं हो देता जो। ठीक है, उस केस विच की हुंदा है द लीवर इज पुश्ड अप अगेंस्ट स्प्रिंग लोडिंग, तो जिहड़ा साडा यह फलक्रम लीवर है यह उत्ते नूं रेज कर देगा, यह उत्ते नूं की है रेज कर देगा। जदों साडी रेसीप्रोकेटिंग सेंटर बार की मूवमेंट ब्लॉक हो गई अगर साडा ड्रॉप इन गिर गया ड्यू टू ब्रेकेज ऑफ वार थ्रेड, जिस तरह यह तुसीं इस फिगर दे विच इस पोजिशन ते देख पा रहे हो इसने सेंटर बार की मूवमेंट नूं ब्लॉक करता है, उस केस दे विच की होएगा जिहड़ा साडा फलक्रम लीवर है वह रेज कर देगा। पुश्ड अप अगेंस्ट द स्प्रिंग लोडिंग बिकॉज इट कैन नॉट रॉक साइडवे इट रेजेज द रिलीज कैच ट्रिप लीवर। अगर साडा फलक्रम लीवर उत्ते नूं रेज कर देगा तो यह देखो कि इस स्प्रिंग के नाल असी फर्दर अटैचमेंट दी गई है, दिस इज योर स्प्रिंग कैच ट्रिप लीवर, यह पूरे का पूरा स्प्रिंग कैच ट्रिप लीवर है। ठीक है, अगर साडा फलक्रम लीवर उत्ते नूं मूव कर गया तो साडा स्प्रिंग भी एक्सपैंड हो जाएगा, स्प्रिंग भी इस तरह उत्ते नूं खुल जाएगा।
ਜਦੋਂ ਸਪ੍ਰਿੰਗ ਖੁੱਲ ਜਾਏਗਾ ਕਹਿੰਦਾ ਇਹ ਤੁਸੀਂ ਇਹ ਦੇਖੋ ਕਿ ਜਿਹੜਾ ਇਹ ਰਿਲੀਜ਼ ਕੈਚ ਟ੍ਰਿਪ ਲੀਵਰ ਹੈ ਇਹ ਇਸ ਪੋਜੀਸ਼ਨ ਤੋਂ ਫਲਕਰਮ ਕੀਤੇ ਗਏ ਇਹ ਜਿਹੜਾ ਗੋਲ ਜਾਏਗਾ ਤੁਸੀਂ ਦੇਖ ਪਾ ਰਹੇ ਇਸ ਪੋਜੀਸ਼ਨ ਤੋਂ ਫਲਕਰਮ ਕੀਤੇ ਜਾਂਦਾ ਮੀਨਸ ਦੈਟ ਇਜ਼ ਫਿਕਸ ਅਗਰ ਸਾਡਾ ਫਲਕਰਮ ਲੀਵਰ ਪੁਸ਼ਟ ਅਪ ਹੋਏਗਾ ਮੀਨਸ ਉੱਤੇ ਨੂੰ ਰੇਜ਼ ਕਰੇਗਾ ਤਾਂ ਇਹ ਸਾਡਾ ਜਿਹੜਾ ਇਹ ਵਾਲਾ ਸਪ੍ਰਿੰਗ ਹੈ ਇਹ ਐਕਸਪੈਂਡ ਕਰੇਗਾ ਜਿੱਥੇ ਇਹ ਇਸ ਪੋਜੀਸ਼ਨ ਇੰਨੀ ਪੋਜੀਸ਼ਨ ਤੇ ਉਹ ਇਸ ਪੋਜੀਸ਼ਨ ਤੇ ਆ ਜਾਏਗਾ ਐਕਸਪੈਂਡ ਹੋ ਜਾਏਗਾ ਤਾਂ ਉਸ ਦੇ ਨਾਲ ਕੀ ਹੈ ਸਾਡਾ ਜਿਹੜਾ ਰਿਲੀਜ਼ ਕੈਚ ਟ੍ਰਿਪ ਲੀਵਰ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਇਹ ਵਾਲਾ ਐਂਡ ਹੈ ਇਹ ਵੀ ਉੱਤੇ ਨੂੰ ਰੇਜ਼ ਜਾਏਗਾ ਬਟ ਉਹਦਾ ਕੀ ਹੈ ਇਹ ਵਾਲਾ ਜਿਹੜੀ ਪੋਜੀਸ਼ਨ ਹੈ ਇਹ ਫਿਕਸ ਕੀਤੀ ਗਈ ਹੈ ਫਲਕਰਮ ਕੀਤੀ ਗਈ ਤਾਂ ਜਿਹੜਾ ਰਿਲੀਜ਼ ਕੈਚ ਟ੍ਰਿਪ ਲੀਵਰ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਐਂਡ ਹੈ ਉਹ ਡਾਊਨਲੋਡ ਪੋਜੀਸ਼ਨ ਤੇ ਜਾਏਗਾ ਇਹ ਵਾਲਾ ਐਂਡ ਰੇਜ਼ਿੰਗ ਪੋਜੀਸ਼ਨ ਤੇ ਜਾਏਗਾ ਕਿਉਂਕਿ ਸਪ੍ਰਿੰਗ ਉੱਤੇ ਨੂੰ ਐਕਸਪੈਂਡ ਹੋਇਆ ਫਲਕਰਮ ਲੀਵਰ ਉੱਤੇ ਗਿਆ ਉੱਤੇ ਜਾਣ ਦੇ ਨਾਲ ਕੀ ਹੈ ਸਾਡਾ ਇਹ ਵਾਲਾ ਜਿਹੜਾ ਸਪ੍ਰਿੰਗ ਹੈ ਉੱਤੇ ਨੂੰ ਐਕਸਪੈਂਡ ਹੋਇਆ ਉਸ ਦੇ ਨਾਲ ਕੀ ਹੈ ਸਾਡਾ ਜਿਹੜਾ ਇਹ ਵਾਲਾ ਰਿਲੀਜ਼ ਕੈਚ ਟ੍ਰਿਪ ਲੀਵਰ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਇਹ ਵਾਲਾ ਐਂਡ ਹੈ ਉਹ ਉੱਤੇ ਨੂੰ ਰੇਜ਼ ਕਰੇਗਾ ਬਟ ਜਿਹੜਾ ਰਿਲੀਜ਼ ਕੈਚ ਟ੍ਰਿਪ ਲੀਵਰ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਅਦਰ ਐਂਡ ਹੈ ਉਹ ਡਾਊਨਲੋਡ ਪੋਜੀਸ਼ਨ ਤੇ ਜਾਏਗਾ ਕਿਉਂਕਿ ਅਸੀਂ ਉਹਦਾ ਇਹ ਵਾਲਾ ਜਿਹੜਾ ਸੈਂਟਰ ਪਾਰਟ ਹੈ ਉਹ ਫਲਕਰਮ ਕੀਤੇਗਾ ਇਹ ਜਿਹੜਾ ਸੈਂਟਰ ਪਾਰਟ ਹੈ ਫਲਕਰਮ ਕੀਤੇਗਾ ਫਲਕਰਮ ਮੀਨਸ ਫਿਕਸ ਪੁਆਇੰਟ ਇਹ ਫਿਕਸ ਇਹਨੇ ਆਪਣੀ ਪੋਜੀਸ਼ਨ ਚੇਂਜ ਨਹੀਂ ਕਰਨੀ ਸੋ ਵੈਨਐਵਰ ਸਾਡੀ ਰੈਸੀਪ੍ਰੋਕੇਟਿੰਗ ਬਾਰ ਟ੍ਰੈਪ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਉਸ ਦੇ ਨਾਲ ਕੀ ਹੈ ਸਾਡਾ ਜਿਹੜਾ ਫਲਕਰਮ ਲੀਵਰ ਹੈ ਉਹ ਪੁਸ਼ਟ ਅਪ ਹੋ ਜਾਏਗਾ ਉੱਤੇ ਨੂੰ ਪੁਸ਼ ਕਰੇਗਾ ਉੱਤੇ ਨੂੰ ਪੁਸ਼ ਕਰਨ ਦੇ ਨਾਲ ਸਾਡਾ ਜਿਹੜਾ ਇਹ ਵਾਲਾ ਬੋਟਮ ਤੇ ਜਿਹੜਾ ਸਪ੍ਰਿੰਗ ਹੈ ਇਹ ਵੀ ਐਕਸਪੈਂਡ ਕਰੇਗਾ ਇਹ ਵੀ ਉੱਤੇ ਨੂੰ ਐਕਸਪੈਂਡ ਕਰੇਗਾ ਇਹਦੇ ਐਕਸਪੈਂਡ ਕਰਨ ਦੇ ਨਾਲ ਜਿਹੜਾ ਸਾਡਾ ਜਿਹੜਾ ਰਿਲੀਜ਼ ਕੈਚ ਟ੍ਰਿਪ ਲੀਵਰ ਹੈ ਉਹ ਉੱਤੇ ਨੂੰ ਮੂਵ ਕਰੇਗਾ ਇਹ ਵੀ ਉੱਤੇ ਨੂੰ ਮੂਵ ਕੀਤਾ ਬਟ ਰਿਲੀਜ਼ ਕੈਚ ਟ੍ਰਿਪ ਲੀਵਰ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਸੈਂਟਰ ਪੁਆਇੰਟ ਹੈ ਉਹ ਅਸੀਂ ਫਲਕਰਮ ਕੀਤੇਗਾ ਉਸ ਵਜ੍ਹਾ ਕਰਕੇ ਜਿਹੜਾ ਉਸਦਾ ਅਦਰ ਐਂਡ ਹੈ ਉਹ ਡਾਊਨਲੋਡ ਪੋਜੀਸ਼ਨ ਤੇ ਜਾਏਗਾ ਇਹ ਵਾਲਾ ਐਂਡ ਰਿਲੀਜ਼ ਕੈਚ ਟ੍ਰਿਪ ਲੀਵਰ ਦਾ ਟੌਪ ਪੋਜੀਸ਼ਨ ਵੱਲ ਮੂਵ ਕਰੇਗਾ ਪੁਸ਼ਟ ਅਪ ਹੋਏਗਾ ਤੇ ਇਹ ਰਿਲੀਜ਼ ਕੈਚ ਟ੍ਰਿਪ ਲੀਵਰ ਦਾ ਅਦਰ ਐਂਡ ਜਿਹੜਾ ਇਹ ਵਾਲਾ ਐਂਡ ਹੈ ਉਹ ਡਾਊਨਲੋਡ ਪੋਜੀਸ਼ਨ ਵੱਲ ਮੂਵ ਕਰੇਗਾ ਡੂ ਟੂ ਦਿਸ ਫਲਕਰਮ ਕਿਉਂਕਿ ਇਸਦਾ ਅਸੀਂ ਸੈਂਟਰ ਜਿਹੜਾ ਇਹ ਵਾਲਾ ਪਾਰਟ ਹੈ ਅਸੀਂ ਫਲਕਰਮ ਕਿਟਕੇ ਦਾ ਫਿਕਸ ਕੀਤੇ ਦਾ ਜਿਸ ਰੀਜ਼ਨ ਕਰਕੇ ਇਹਦਾ ਜਿਹੜਾ ਰਿਲੀਜ਼ ਕੈਚ ਟ੍ਰਿਪ ਲੀਵਰ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਅਦਰ ਐਂਡ ਹੈ ਉਹ ਡਾਊਨਲੋਡ ਪੋਜੀਸ਼ਨ ਵੱਲ ਜਾਏਗਾ ਹੁਣ ਜਦੋਂ ਡਾਊਨਲੋਡ ਪੋਜੀਸ਼ਨ ਵੱਲ ਜਾਏਗਾ ਇਹ ਕਹਿ ਰਿਹਾ ਕਿ ਇਟ ਰੇਜ਼ਿਸ ਦਾ ਰਿਲੀਜ਼ ਕੈਚ ਟ੍ਰਿਪ ਲੀਵਰ ਦਾ ਆਊਟਸਾਈਡ ਐਂਡ ਆਫ ਦਾ ਲੀਵਰ ਵਿਲ ਫਾਲ ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਆਲਰੇਡੀ ਮੈਂ ਦੱਸਦਾ ਕਿ ਰਿਲੀਜ਼ ਕੈਚ ਟ੍ਰਿਪ ਲੀਵਰ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਅਦਰ ਐਂਡ ਹੈ ਉਹ ਫਾਲ ਕਰੇਗਾ ਦਸ ਅਲੋ ਦਾ ਲਿਫਟਿੰਗ ਕੈਚ ਟੂ ਸਲਿਪ ਓਵਰ ਦਾ ਆਊਟਸਾਈਡ ਐਂਡ ਆਫ ਦਾ ਕੈਂਪ ਲੀਵਰ ਜਦੋਂ ਸਾਡਾ ਰਿਲੀਜ਼ ਕੈਚ ਟ੍ਰਿਪ ਲੀਵਰ ਦਾ ਅਦਰ ਐਂਡ ਡਾਊਨਲੋਡ ਪੋਜੀਸ਼ਨ ਵੱਲ ਜਾਏਗਾ ਤੇ ਇਹ ਕੀ ਹੈ ਇਸ ਲਿਫਟਿੰਗ ਕੈਚ ਤੇ ਸਲਾਈਡ ਕਰੇਗਾ ਇਸ ਲਿਫਟਿੰਗ ਕੈਚ ਤੇ ਸਲਾਈਡ ਕਰੇਗਾ ਜੋ ਹੀ ਇਹ ਸਲਾਈਡ ਕਰੇਗਾ ਤੇ ਉਸ ਦੇ ਨਾਲ ਕੀ ਹੈ ਜਿਹੜਾ ਲਿਫਟਿੰਗ ਕੈਚ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਇਹ ਵਾਲਾ ਟੌਪ ਐਂਡ ਹੈ ਉਹ ਇਸ ਕੈਮ ਲੀਵਰ ਦੇ ਉੱਤੇ ਆ ਜਾਏਗਾ ਹਾਲੇ ਕਿ ਜਦੋਂ ਇਹ ਟੌਪ ਪੋਜੀਸ਼ਨ ਤੇ ਸੀ ਤਾਂ ਇਹ ਜਿਹੜਾ ਲਿਫਟਿੰਗ ਕੈਚ ਸੀ ਇਹ ਸਾਡਾ ਇਸ ਟਾਈਮ ਤੇ ਬੈਕਵਰਡ ਪੋਜੀਸ਼ਨ ਸੀ ਪਰ ਜਦੋਂ ਸਾਡੇ ਇਸ ਰਿਲੀਜ਼ ਕੈਚ ਟ੍ਰਿਪ ਲੀਵਰ ਨੇ ਇਸ ਲਿਫਟਿੰਗ ਕੈਚ ਦੇ ਉੱਤੇ ਸਲਾਈਡ ਕੀਤਾ ਜਦੋਂ ਜੋ ਹੀ ਡਾਊਨਲੋਡ ਪੋਜੀਸ਼ਨ ਤੇ ਗਿਆ ਤਾਂ ਇਹ ਜਿਹੜਾ ਸਾਡਾ ਲਿਫਟਿੰਗ ਕੈਚ ਹੈ ਇਹ ਕੀ ਪੁਸ਼ ਹੋ ਗਿਆ ਇਹਦਾ ਜਿਹੜਾ ਟੌਪ ਐਂਡ ਸੀ ਲਿਫਟਿੰਗ ਕੈਚ ਦਾ ਉਹ ਕੈਮ ਲੀਵਰ ਦੇ ਇਸ ਕੈਮ ਲੀਵਰ ਦੇ ਉੱਤੇ ਆ ਜਾਏਗਾ ਇਸ ਕੈਮ ਲੀਵਰ ਰਿਲੀਜ਼ ਕੈਚ ਟ੍ਰਿਪ ਲੀਵਰ ਜਿਹੜਾ ਉਸਦਾ ਐਂਡ ਹੈ ਜੋ ਹੀ ਉਹ ਥੱਲੇ ਨੂੰ ਸਲਾਈਡ ਕੀਤਾ ਤਾਂ ਲਿਫਟਿੰਗ ਕੈਚ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਟੌਪ ਪਾਰਟ ਹੈ ਉਹ ਕੀ ਹੈ ਇਸ ਕੈਮ ਲੀਵਰ ਦੇ ਐਂਡ ਦੇ ਉੱਤੇ ਸਲਾਈਡ ਕਰ ਜਾਏਗਾ ਠੀਕ ਹੈ ਇਸ ਕੈਮ ਲੀਵਰ ਦੇ ਉੱਤੇ ਕੀ ਹੈ ਸਲਾਈਡ ਕਰ ਜਾਏਗਾ ਸੋ ਐਸ ਦਾ ਕੈਮ ਲੀਵਰ ਰੇਜ਼ਿਸ ਜੋ ਹੀ ਕੈਮ ਲੀਵਰ ਹੁਣ ਉੱਤੇ ਨੂੰ ਮੂਵ ਕਰੇਗਾ ਜੋ ਹੀ ਕੈਮ ਲੀਵਰ ਇਟ ਰੇਜ਼ਿਸ ਜੋ ਹੀ ਕੈਮ ਲੀਵਰ ਕਿਉਂਕਿ ਉਸਨੂੰ ਮੋਸ਼ਨ ਆ ਰਹੀ ਹੈ ਫਰੋਮ ਦਾ ਐਸੈਂਟ੍ਰਿਕ ਆਫ ਦਾ ਬੋਟਮ ਸ਼ਾਫਟ ਜੋ ਉਸ ਮੋਸ਼ਨ ਦੇ ਕਰਕੇ ਇਹ ਸਾਡਾ ਜਿਹੜਾ ਕੈਮ ਲੀਵਰ ਹੈ ਉੱਤੇ ਅਪਵਰਡ ਐਂਡ ਡਾਊਨਵਰਡ ਮੂਵਮੈਂਟ ਲੈਂਦਾ ਪਰ ਜੋ ਹੀ ਸਾਡਾ ਕੈਮ ਲੀਵਰ ਜੋ ਹੀ ਇਹ ਸਾਡਾ ਲਿਫਟਿੰਗ ਕੈਚ ਇਸ ਕੈਮ ਲੀਵਰ ਦੇ ਐਂਡ ਦੇ ਉੱਤੇ ਆ ਜਾਂਦਾ ਹੈ ਸਲਾਈਡ ਹੋ ਜਾਂਦਾ ਤਾਂ ਜੋ ਹੀ ਕੈਮ ਲੀਵਰ ਆਪਣੀ ਨੋਰਮਲ ਮੋਸ਼ਨ ਉੱਤੇ ਨੂੰ ਜਾਏਗਾ ਇਟ ਰੇਜ਼ਿਸ ਦਾ ਲਿਫਟਿੰਗ ਕੈਚ ਜੋ ਹੀ ਕੈਮ ਲੀਵਰ ਉੱਤੇ ਨੂੰ ਰੇਜ਼ ਕਰੇਗਾ ਕਿਉਂਕਿ ਇਹ ਜਿਹੜਾ ਲਿਫਟਿੰਗ ਕੈਚ ਹੈ ਇਸ ਕੈਮ ਲੀਵਰ ਦੇ ਐਂਡ ਦੇ ਉੱਤੇ ਸਲਾਈਡ ਹੋ ਗਿਆ ਤਾਂ ਉਸਦੇ ਨਾਲ ਕੀ ਹੈ ਇਹ ਲਿਫਟਿੰਗ ਕੈਚ ਨੂੰ ਵੀ ਉੱਤੇ ਨੂੰ ਰੇਜ਼ ਕਰ ਦੇਗਾ ਜਦੋਂ ਸਾਡਾ ਕੈਮ ਲੀਵਰ ਅਪਵਰਡ ਪੋਜੀਸ਼ਨ ਲਏਗਾ ਰੇਜ਼ ਕਰੇਗਾ ਕਿਉਂਕਿ ਇਹ ਜਿਹੜਾ ਲਿਫਟਿੰਗ ਕੈਚ ਹੈ ਇਸ ਕੈਮ ਲੀਵਰ ਦੇ ਐਂਡ ਦੇ ਉੱਤੇ ਸਲਾਈਡ ਕਰ ਗਿਆ ਇਸ ਦੇ ਉੱਤੇ ਆ ਗਿਆ ਤਾਂ ਅਗਰ ਕੈਮ ਲੀਵਰ ਰੇਜ਼ ਹੋਏਗਾ ਤਾਂ ਸਾਡਾ ਜਿਹੜਾ ਲਿਫਟਿੰਗ ਕੈਚ ਹੈ ਉਹ ਵੀ ਰੇਜ਼ ਹੋ ਜਾਏਗਾ
उस दे रेजोन दे नाल की होगा दस नॉक ऑफ थ्रू ए वायर विल गिव मोशन टू हैंडल टू नेक ऑफ द ए जड़ा लिफ्टिंग कैच दे नाल असी वायर बंधी हुंदी है इस वायर दा फादर असी कनेक्शन दित्ता हुंदा है स्टार्टिंग हैंडल ऑफ द लूम सो अगर ए लिफ्टिंग कैच रेज हो जाएगा तो उस दे नाल के जड़ी वायर इस दे इस पोजीशन ते असी अटैच कीती हुंदी है जिस दा फादर कनेक्शन हुंदा है स्टार्टिंग हैंडल ऑफ द लूम तो उस दे नाल की है वो साडा स्टार्टिंग हैंडल खिंचा जाएगा वो साडा स्टार्टिंग हैंडल ऑन पोजीशन तो ऑफ पोजीशन ते आ जाएगा तो साडी जड़ी मशीन है वो नाल ही रुक जाएगी सो इस तरह साडा ए वाला जड़ा मैकेनिकल वास्टो मोशन है वो साडा काम करता है मैं इसमें एक बारी समराइज करदा मैकेनिकल वास्टो मोशन दे विच की हुंदा है कि जड़ी रेसिप्रोकेटिंग सेंटर बार है वो रेसिप्रोकेट करती है जड़ी उसकी टू आउटसाइड बार है वो फिक्स हुंदियां हन ठीक है जड़ी रेसिप्रोकेटिंग सेंटर बार है उसनू रेसिप्रोकेटिंग मोशन मिलती है फ्रॉम द फलक्रम लीवर नू जड़ी मोशन मिलती है दैट इज फ्रॉम द कैम लीवर ते फलक्रम लीवर नू कैम लीवर दे नाल अटैच किया हुंदा है इन द डायमंड शेप कट ऑफ ऑफ द कैम लीवर विद द हेल्प ऑफ स्प्रिंग लोडिंग ते कैम लीवर नू जड़ी मोशन मिल रही है दैट इज फ्रॉम द असेंट्रिक ऑफ द बॉटम शाफ्ट इन केस अगर वार तक टुट जाता है तो उस केस दे विच क्योंकि हर एक जड़ा वार्प है वो असी ड्रॉप पिन दे विचों पास किया गया तो उस दे नाल के जो तो जो ही वार तक टुटेगा साड़ी जड़ी ड्रॉप पिन्स है वो रेसिप्रोकेटिंग सेंटर बार दे उत्ते गिर जाएगी इस दे नाल की है जड़ी सेंटर बार दी जड़ी मूवमेंट है उसनू रिस्ट्रिक्ट कर देगी तो उस दे नाल की है जो ही रिस्ट्रिक्ट करेगी साड़ा जड़ा फलक्रम लीवर है वो उत्ते नू साडा जिहड़ा फलक्रम लीवर है वो उत्ते नू पुश अप हो जाएगा जो ही वो पुश अप होएगा साडा जिहड़ा नीचे वाला बॉटम स्प्रिंग है वो भी एक्सपैंड हो जाएगा उस स्प्रिंग दे नाल असी फर्दर अटैच किया गया रिलीज कैच ट्रिप लीवर रिलीज कैच ट्रिप लीवर असी की है सेंटर दे विचों की है फलक्रम कीते दा फिक्स कीते दा उस रीजन करके जो ही साडा स्प्रिंग दे नाल जिहड़ा साडा रिलीज कैच ट्रिप लीवर दा एक एंड है जो ही रेज करेगा तो उसका जिहड़ा अदर एंड है वो डाउनवर्ड पोजिशन ते जाएगा ठीक है जो ही डाउनवर्ड पोजीशन ते जाएगा तो उसका जड़ा रिलीज कैच ट्रिप लीवर का जड़ा अदर एंड है वो डाउनवर्ड पोजीशन वाल मूव करेगा तो वह की है लिफ्टिंग कैच दे एंड ते स्लाइड करेगा बट लिफ्टिंग कैच का अदर एंड ड्यू टू स्लाइड ऑफ द रिलीज कैच ट्रिप लीवर वो जड़ा उसका अदर एंड है लिफ्टिंग कैच वो कैम लीवर के उत्ते आ जाएगा तो जो ही कैम लीवर रेज करेगा क्योंकि कैम लीवर अप एंड डाउन मूवमेंट लगा है क्योंकि अप एंड डाउन मूवमेंट लगा है तो उसमें यह अप एंड डाउन मूवमेंट कितों मिलती है फ्रॉम द ड्राइव फ्रॉम द एसेंट्रिक ऑफ द बॉटम शाफ्ट सो जो ही कैम लीवर रेज करती है तो वह लिफ्टिंग कैच नू भी रेज कर देगी जो तो लिफ्टिंग कैच नू रेज करेगी तो लिफ्टिंग कैच के नाल असी की है वायर बंधी वायर अटैच की होंगी है जिस तक फर्दर कनैक्शन होंगे स्टार्टिंग हैंडल ऑफ द मशीन तो उस दे नाल की है उस वायर के खिंचन के नाल जिहड़ा साडा स्टार्टिंग हैंडल है वह ऑन पोजिशन तो ऑफ पोजिशन से आ जाएगा तो साड़ी जी मशीन है वो नाल ही रुक जाएगी सो इस तरह यह साडा मकैनीकल वास्टो मोशन काम करता है बट इसकी मैं थोड़ी तुम्हें डिसएडवानटेज भी दसना चाहना है कि इन केस अगर वार का धागा टुटता है तो सानू चाहिए कि मशीन उसे वक्त ही रुक जाए बट इट्स मकैनीकल वास्टो मोशन की है मशीन एडवांस स्टॉप नहीं होंगी आफ्टर टू और थ्री पिक्स के बाद जाके ये स्टॉप होंगी है जिस के साड़ियाँ तीन या चार पिक्स ऑलरेडी पाई जाती है सो इन केस वार का धागा टुटन के दौरान ही दो तीन पिक्स पै जाएँ हैं या इस तो थोड़ी ज़्यादा भी हो सकती हैं सो इस करके जो भी वर्कर मशीन पर आता है तो वह की है वार जो भी टुटे आता उसको ठीक करता मैंड करता उस तो बाद शैड में बैक पोजिशन पर लैके जाता जड़िया साड़िया रोंग पिक्स पै गई वो उसको की उसको मैनुअली बाहर कटने पैंदा ठीक है बाहर कट के उसको फिर दोबारा तो ओवली मशीन की है स्टार्ट करनी पैंदी है सो इस की है एक तो थ्रैड वेस्टेज भी ज़्यादा है वर्कर का लोड भी बढ़ गया टाइम वेस्टेज ज़्यादा है सो इस मैकेनिकल वास्टो मोशन की थोड़ी प्रॉब्लम है कि यह एडवांस एक्ट नहीं करता इट टेक सम टाइम जो इस कमांड जो ड्रॉप पिन गिरती है तो सानू नॉर्मली चाहिए कि साड़ी जी मशीन है उससे वक्त रुक जाए बट ए सर्टन टाइम्स लगती है रुकन उस दौरान की साड़ी दो तीन पिक्स पै जाती है जो सानू नहीं चाहिए तो जो वर्कर नैक्सट टाइम आता मशीन पर तो उस वार जो टुटा होंगे उसको ठीक करता उसको मेंड करता है वो जड़िया एक्सट्रा पिक्स पै गई उसको बाहर निकलता उस तो बाद वो मशीन स्टार्ट करता सो मैं उम्मीद है कि तुम्हें मेरे वालों दिता लैक्चर यह समझ आ गया होगा अगर इन केस किसी तरह की कोई कन्फ्यूजन होगी तो तुम मैं दस सकते हो थैंक यू